हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। दोस्तों, आज मेरे पास है एक नया गैजेट जो कि यह बहुत ही आपको पसंद आने वाला है। जो मैंने अभी 3-4 रोज़ पहले इसे ऑनलाइन किया था और आज ये हमको पार्सल मिला है, जो कि आज इसका डिलीवरी हुआ है। तो आज हम इसको अनबॉक्सिंग करने वाले हैं। तो आप इस वीडियो पे बने रहे और देखें क्या प्रोडक्ट है, क्या अच्छा यूनिक होने वाला है। एक बात और कि आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आपको यहाँ पे नया गैजेट से रिलेटेड, मोबाइल से रिलेटेड बहुत सारी इन्फॉर्मेशन और अनबॉक्सिंग होते रहता है। तो चलिए बिना बस किए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो मेरे पास ये प्रोडक्ट है जो कि गैजेट्स है, न्यू गैजेट्स, और इसको हम अभी ओपन करते हैं। देखिए इसमें क्या है। ये मतलब कि अच्छा गैजेट्स है जो कि आपको फ्लिपकार्ट पे मिल जाएगा। मेरे लिंक पे डिस्क्रिप्शन में भी इसका लिंक मिल जाएगा, तो आप देख सकते हो। ब्रीलो 4 जो कि एक लैंप है, लैंप। और आप इसका देख सकते हो कि क्या क्या है। 3.4 एम्पियर टाइप सी इनपुट है, USB टाइप सी है आउटपुट, और टच सेंसर है जो कि इसमें लाइट जो जलेगा वो टच के माध्यम से, टच करने से आपका लाइट ऑटोमेटिक RGB लाइट है जो कि चेंज होते रहता है, कलर चेंज होते रहेगा। और वैसे आपको आगे दिखाने वाले हैं कि कैसे कैसे और कितना अच्छा लुक है। इस लैंप का नाम ब्रेलो जो कि 4 है। और तो एक देख सकते हो, एक मेरे पास डब्बा है और यह है लैंप। ये हो गया लाइट, और ये अंदर में कुछ दिख रहा है जैसे कि कोई कार्ड है। उसके बाद एक यूजर गाइड है जो कि आप इसे देख करके कैसे क्या करना है उसका कोई काम नहीं, एक कार्ड इसका भी कोई काम नहीं। और ये हो गया मेरा लाइट। तो इस लाइट को मैं अभी निकालता हूँ, जो कि प्लास्टिक से पैक रहता है। पैकिंग का भी अच्छा था, और क्योंकि एक ब्रांडेड है और इसका पैकिंग अच्छा ही रहेगा। लोकल लाइट नहीं है, एक ब्रांडेड है। और यहाँ पे देख सकते हो ये काफ़ी अच्छा लुक भी है, जो कि पूरा प्लास्टिक है और लुक भी थोड़ा अच्छा लग रहा है दिखने में। और ये हो गया टाइप सी डाटा केबल, जो इसके अंदर ही था, इसके साथ ही आया था टाइप सी डाटा केबल। तो इसे खोल के देखते हैं। ये 1 मीटर के लमसम है। और ये हो गया चार्जर, जो कि हमें मोबाइल चार्ज इससे हो सकता है, इसे हम मोबाइल चार्ज कर सकते हैं। टाइप सी हो गया, 2 USB हो गया, एक पीछे का इसे इनपुट टाइप सी हो गया, जो किसी चार्जर में या तो कोई USB कोड में लगा सकते हैं इसे। तो हम इसे लगा के देखते हैं और चेक करते हैं यह कैसे चलता है और कितना अच्छा लगता है। देख सकते हो, टच करने के बाद इसका कलर, लाइट सब कुछ जलता है, और टच करने से बंद भी हो जाएगा। क्योंकि ऊपर में सेंसर दिया गया है, और उस सेंसर के माध्यम से यह जलता भी है और बंद भी होता है, और कलर भी चेंज करता है। ये वाइट कलर यहाँ ये नाइट लैंप में काम आ सकता है, जो कि नाइट में आप इसे यूज कर सकते हो। और प्लस पॉइंट ये है कि आप इसमें मोबाइल भी चार्ज कर सकते हो। You got me thinking now, should I take it or leave it out? You
got me thinking now, and now I'm stuck in this loop again. You got me thinking now, should I take it or leave it out? What would happen if I talk to you? Got a feeling that I get a